दे रही हूँ, रुको। गरम है सिम्बू, सिम्बू it's hot right now. सिम्बा के ब्रेकफास्ट का टाइम है और मैं सिम्बा का ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। हाँ, सिम्बा का ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। हाँ, देंगे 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 देंगे। और ये भाई साहब किचन की तरफ ही जा रहे हैं। अच्छा लाओ आपको खोलूं, आ जाओ, कम है। अब मैं इसका मील रेडी कर रही हूँ। ये पहले किचन में भाग गया। So we have rice and this is a pre-medicated chicken जो डॉक्टर ने दिया है सिम्बा के लिए, और ये सिम्बा को बहुत पसंद है ना शिम्बू। चलो अब हम इसकी मिक्सिंग करेंगे। गरम है सिम्बू, सिम्बू it's hot right now. शिम्बू को भूख लगी है, ब्रेकफास्ट चाहिए पप्पी को। हाँ दे रहे हैं, अभी ठंडा हो रहा है ना। हाँ दे रही हूँ। अरे हाँ ठंडा हो रहा है। दे रही हूँ, रुको। अगर किसी को अपना बर्तन क्लीन करवाना हो तो वो शिम्बू को दे दे। चाट के शिम्बू सब क्लीन कर देगा, है ना। देखो पैर कौन रखता है बोल में, हटाओ पैर। गुड बॉय। टेस्टी था ब्रेकफास्ट, टेस्टी था, अच्छा था ना, यम्मी। चलो